RJP स्पेशल रिपोर्ट। सिवियर सैंडस्टॉर्म हिट्स गाजा। गजा में शदीद रेत का तूफान। शदीद मौसमी हवाओं के बाद गाजा स्ट्रिप में ताकतूर रेत का तूफान आ गया, जिससे हद निगाह कम हो गई और हालात मजीद मुश्किल हो गए। ऐनी शाहिदीन की वीडियोज में गाजा सिटी में तेज हवाओं और गर्द के बादलों को खेमों को हिलाते देखा गया, जिससे बेघर अफराद को शदीद मुश्किलात का सामना है। माहरीन के मुताबिक ऐसे तूफान सांस की बीमारियों का खतरा भी बढ़ा देते हैं, जबकि बहुत से मुतासरा खानदान आर्जी पनाह गाहों में रहने पर मजबूर हैं। ये है रेडियो जीवे पाकिस्तान डिजिटल।